ये हमारा रिले भी है और इसमें RJ45 कम्युनिकेशन केबल भी यूज़ कर सकते हो आप। काफ़ी लाइट वेट है और अच्छी है। अराउंड 8,000 के समथिंग में कुछ है, 8 साढ़े 8,000 के समथिंग में। बट अच्छी चीज़ है और क्वालिटी भी अच्छी है, मैंने यूज़ भी किया है और आपको भी मैं रिकमेंड करता हूँ, आप यूज़ करके देखना। कम पैसे में अच्छी वैल्यू चाहिए तो सबसे बेस्ट है। आपको नॉर्मली अगर पर्पस है तो सबसे बेस्ट चीज़। और आप चाहते हो कि मैं इसका कंप्लीट वायरिंग और इंस्टॉलेशन और प्रोग्राम पूरा करके दिखाऊं तो कमेंट में ज़रूर बताना। और इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना और